हेलो एवरीवन। अभी रात के 10 बज रहे हैं और अभी मैं कुछ काम कर रहा था। तो लेकिन अभी मुझे लगा कि हमारे घर जो है, हमारे घर के मतलब जो मेरा कमरा है उसके बैक साइड में माता का मंदिर है और भगवान शिव जी का मंदिर है। तो वहाँ से कुछ आवाज़ें आ रही है। वो आवाज़ें क्या है, मतलब जैसे गेट बार बार कोई खड़खड़ा रहा है, खड़खड़ा रहा है। तो मेरे को ऐसा लग रहा है। तो अ, मैं काम कर रहा था, तो ये ऐसे मैं कुछ काम कर रहा था तो मुझे बार बार आवाज़ आ रही थी। तो समझ नहीं आ रहा था कि क्या है। तो अब भी आवाज़ आ रही है, अगर आप ध्यान से सुनोगे तो एक बार आप सुन सकते हैं। तो अभी आप भी देख सकते हैं, ये मेरे कमरा है जो इसकी खिड़की है। इस खिड़की में से मैं देखता हूँ, देखता क्यों हूँ, चलो मैं बाहर ही चल के देखता हूँ कि ये आवाज़ें कैसी आ रही हैं। तो चलो देखते हैं फिर आज इतनी रात को कौन बार बार गेट, मंदिर का गेट खड़खड़ा रहा है। चलो चल के देखते हैं। और अभी आप सब देख सकते हैं कि विराज सो रहा है। चलो मैं चप्पल पहन लेता हूँ और मैं ये अपने घर का जो गेट है इसको ओपन कर लेता हूँ कमरे के। और अभी बाहर का अगर मैं नज़ारा दिखाऊँ आपको तो काफ़ी अंधेरा है। ये मेरे घर में लाइट की वजह से लग रहा है। अभी मैं बाहर की तरफ चल रहा हूँ। ये मेरा गेट है। चलो मैं इसको गेट को ओपन कर लेता हूँ। चलो बाहर की तरफ चलते हैं, देखते हैं। अभी ये मंदिर है, ये माता का मंदिर है। रोड बिल्कुल सुनसान है, कोई नहीं है रोड पर। ये मैंने भगवान शिव जी का मंदिर, ओफो। तो शायद ये मंदिर में थी जिसकी वजह से भी आवाज़ हो रही थी। चलो देखते हैं वो फिर मंदिर में। यहाँ पर तो कुछ नहीं है। ये माता का मंदिर है। यहाँ पर भी तो कुछ नहीं है। अभी पीछे बैक साइड में देख लेते हैं, कुछ नहीं है। गेट भी खुला हुआ है। तो शायद मुझे क्या लगा, मुझे लग रहा है कि शायद वो डॉगी था जो बार बार गेट को खटखड़ा रहा था, क्योंकि भगवान शिव जी का मंदिर भी ये बंद है इस टाइम। तो ये मेरा घर आ चुका है। चलो मैं गेट बंद कर लेता हूँ। तो दोस्तों रात के भी 10 बजे का टाइम था। अभी मैं, जैसा कि मुझे आवाज़ आ रही थी कि शायद कुछ है मंदिर में, कि जो बार बार गेट को हिला रहा है, बार बार गेट की हिलने की आवाज़ आ रही थी। तो उसको मैंने फिर, अभी मैं मंदिर गया और मंदिर से मैंने जाके देखा तो भगवान शिव जी का जो मंदिर है उसमें तो उसका तो गेट बंद था, उसमें तो कुछ मुझे नज़र नहीं आया। फिर मैं दूसरी जो माता का मंदिर है, माता के मंदिर में मैं गया और मैंने देखा वहाँ पर भी गेट खुला हुआ था। लेकिन वहाँ से मुझे एक डॉगी जो है जाता हुआ दिखाई दिया। शायद वही बार बार या तो कुछ ऐसा होगा कि वहाँ कुछ खाने के लिए रखा होगा कि उसको खा रहा होगा बार बार। लेकिन गेट की आवाज़ आ रही थी, वो गेट खुला हुआ, तो अगर डॉगी चलो था तो वो खा के वहाँ से निकल सकता था। तो लेकिन आवाज़ ऐसे आ रही थी कि जैसे कि गेट बंद हो, बार बार कोई गेट गेट को हिला रहा हो। तो मुझे नहीं पता क्या था, लेकिन फिर भी मैं गया और मैंने जाके वहाँ पे जो भी कमरे से लेके अपने, और मंदिर की मैंने वीडियो जो भी थी मैंने बनाई कि शायद कुछ भी हो सकता है। फिर भी मैंने वीडियो बनाई। चलो भगवान जाने क्या था क्या नहीं था। लेकिन हमें जो देखने में मिला, एक डॉगी मिला। लेकिन इसको हम, अगर हम ज़्यादा एक वहम कुछ भी मान सकते हैं, कुछ भी वो, मतलब वहम नहीं है, लेकिन आवाज़ तो आ रही थी। लेकिन अगर हम दिमाग से देखें, अगर हम डॉगी को ना देखें, कुछ और तरीके से देखें कि अगर मंदिर का माता गेट भी खुला हुआ है उसके बाद भी आवाज़ आ रही है, तो कुछ भी। लेकिन वहाँ जो हमें मिला वो मैंने आपको दिखाया। अगर इस तरह कुछ भी और होता है, या रात दिन में कभी भी होता है, तो मैं उसको कैमरे में रिकॉर्ड करता हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा मैं ये चाहता हूँ कि सबको दिखाने की कोशिश करता हूँ।